हर किसी का सपना होता है गंगा नदी में स्नान करने का। ऐसे ही कुछ सपना मेरा भी था। जो चली गई मैं उत्तराखंड हरिद्वार हर की पौड़ी गंगा नदी में स्नान करने के लिए अपने ही परिवार वालों के साथ। जय गंगे मैया। मैं आपसे एक विनती करना चाहती हूँ कि जो भी यहाँ पर आता है गंगा नदी के पास, प्लीज़ स्वच्छता का ध्यान रखें। जय गंगे मैया।